हेलो दोस्तों, आज मेरे को गाड़ी में एक ऐसी चीज़ मिली है। चलो मैं आपको बताऊंगा, आप भी देख के एकदम चौंक जाओगे। देखो ये हमारे पास है टोयोटा अल्टिस। ये बहुत दिनों से बाहर पड़ी हुई थी और कस्टमर ने ध्यान नहीं दिया, तो किसी के अंदर फैमिली बच चुकी है। दिख रहा है ये छोटे छोटे बच्चे हैं, ये चूहे के बच्चे आ चुके हैं। ये अच्छा अभी छोटे हैं और इसकी माँ तो गुमसुम है, क्या पता कहाँ पे है, या क्या पता कौन सी वायरिंग कट कर रही है। क्या आपके साथ भी कभी ऐसा ना होए, इसके लिए हमेशा गाड़ी को ठीक ठाक जगह पे रखना चाहिए, जहाँ पे चूहे और कोई भी चीज़ आने का निशानी ना हो।